कल्लू मैक्स वाओ। कूड़े वाले से कह रहे हैं हमें भी दे दे भैया नॉनवेज खाने के लिए। कूड़े वाले के पास ना कूड़े में लोग नॉनवेज डाल देते हैं तो ये लोग नॉनवेज खाने आते हैं। ये देखो ये देखो ये देखो कूड़े वाले के साथ साथ चलते हैं, पूरी कॉलोनी में घूमते हैं ये लोग। कल्लू कल्लू मैक्स की मम्मी है। ये रहा मैक्स बैठ गया पेड़ के नीचे। ये देखो ये रहा मेरा प्यारा मैक्सू, मेरा गुग्गू बच्चा, गोरी का बेटा, मेरा राजकुमार। ये रहा मैक्सू वेट कर रहा है। कूड़े वाला कूड़े में से छांटेगा खाना फिर इनको देगा। ये देखो ये रहा कूड़े वाला, ये रहा मैक्स, ये रहा मेरा प्यारा मैक्स। ये देखो खाने का इंतज़ार कर रहे हैं। कूड़े वाले भैया खाना दे दो। ये देखो देखा, ये है मेरे बच्चे। ये देख लो मेरा प्यारा मैक्स। ओए मेरा गुगू बच्चा कितने प्यार से बैठा हुआ है, वेट कर रहा है। और ये रही कल्लू, कल्लू खड़ी हुई है। ये रहा, ये देखो ये दोनों हमेशा साथ साथ रहते हैं। ये देखो कैसे बैठा हुआ है। कूड़े वाला छांटेगा कूड़ा फिर इनको देगा, अगर उसमें से नॉनवेज मिलेगा तो वो इनको देगा। ये इनका डेली रूटीन है। डेली कूड़े वाला आता है और इनको कुछ ना कुछ उसमें से नॉनवेज होता है जो इनके मतलब का, वो इनको देता है और ये लोग खाते हैं। देखिए कूड़े में लोग कितना खाना डालते हैं। ये देखो ये देखो कूड़े वाला। अब आप खुद देखो। ओरिजिनल वीडियो बनाती हूँ लेकिन कोई भी वीडियो वायरल नहीं करता मेरी, कोई पसंद नहीं करता मेरे प्यारे बच्चों को। ये देख लो।